तो सातमु चेप्टर सोच अपनी अपनी स्वाध्याय तो एमा लोलू उदाहरण के आधार पर उपसर्ग लगाकर शब्द पुनः लिखिए वी दूर नीर गेर। तो पेलु देश विदेश बीजु पक्का अधपक्का पक्का गम दुर्गम चौथे योग प्रयोग पांचमू जीव निर्जीव छठू बल निर्बल सातमु समझ गैर समझ सुविधा असुविधा वांछित अवांछित। बीजे उदाहरण के आधार पर प्रत्यय लगाकर शब्द पुनः लिखिए। ई, ता, इत, इक विदेश विदेशी प्रकृति प्राकृतिक पुत्र पुत्री लापरवाह लापरवाही चंचल चंचलता यंत्र यांत्रिक मानव मानवता हज हसी चित्र के आधार पर काव्य की रचना कीजिए એ પહેલા મિત્રો તમારે અહીંથી એક થી છ પાર્ટ સુધીના બધા જ વિડીયો જોવા હોય તો વેદ ડિજિટલ એજ્યુકેશન નામની એપ્લિકેશન તમે ડાઉનલોડ કરો જેમાં અભ્યાસ સ્વાધ્યાય મટિરિયલ પાઠ્યપુસ્તકના વિડીયો અસાઇનમેન્ટ એકમ કસોટી સ્વ અધ્યયન પોથી વિડીયો પ્લસ પીડીએફ આ બધું જ તમને વેદ ડિજિટલ એજ્યુકેશન નામની એપ્લિકેશન જે ગૂગલ પ્લે સ્ટોર કે જ્યાંથી તમે ગેમ ડાઉનલોડ કરો છો ત્યાં જઈને તમને મળી જશે એપ્લિકેશન ડાઉનલોડ થયેલ તમારા મમ્મી પપ્પાના મોબાઈલ નંબર નાખો सेंड ओटीपी करो चार आकड़ाનો ઓટીપી નાખસોલ પેડ કોર્સમાં જુદા જુદા પેડ પ્લાન एग्जाम પેપરમાં પેપરો 3 થી 12 માં 3 થી 12 ધોરણના વિડિયો એમાં તમારું ધોરણ સિલેક્શન કરો વિષયમાં जाओ પાઠ વાઇઝ વેડ ડિજિટલના વિડિયો ફ્રીમાં મેળવી શકશો તો ചിത്രક આધાર પર કાવ્યની રચના कीजिए ઘડી लगी દીવાલ પર ટિક ટિક કરતું चलती है दिन हो चाहे रात हो जाड़ा या बरसात हो कभी नहीं तू रुकती है चौथु जो ये विद्यार्थी मित्र चौथु देश की उन्नति विकास एवं रक्षा के लिए आप क्या बनना चाहेंगे किसान या सैनिक कारण सहित अपने मित्र को पत्र लिखिए तो पंद्रह सुयोग बोरीवली पूर्व मुंबई इन पिनकोड आप फोर जीरो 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 सिक्स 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 बरबर छ दस दो हजार तेरह प्रिय मित्र राज सप्रेम नमस्ते बहुत दिनों बाद तुम्हारा पत्र आया चित्रकला प्रतियोगिता में प्रथम नंबर मिलने पर ढेर सारी बधाई पत्र में तुमने पत्र में तुमने पूछा है किसान या सैनिक बनने के बारे में तुम्हारी पसंद क्या है तो बड़ा अच्छा सवाल है क्योंकि हमारे देश में किसान और सैनिक दोनों का महत्व है यदि सैनिक राष्ट्र का रक्षक है तो किसान हमारा अन्नदाता है फिर भी मैं तो किसान बनना ही पसंद करूंगा हमारे देश की जनसंख्या बढ़ती जा रही है आज भी हमारे यहाँ बहुत से लोगों को दो वक्त की रोटी नहीं मिलती अनाज महंगे है, है मसाले भी महंगा है ये चीजें सबको सुलभ नहीं है देश में लाखों बच्चे कुपोषण के शिकार है क्योंकि उनको जरूरी आहार नहीं मिलता इसका इलाज किसान से ही हो सकता है खेतों में अनाज दाल तिलहन सब्जियों भरपूर पैदा होगी तभी सबको सुलभ होगी देश के सैनिकों भी तो खाद्य पदार्थों की पूर्ति करनी पड़ती है इस प्रकार वर्तमान समय में किसान बनना ही पसंद करूंगा इस पत्र के उत्तर में तुम अपनी पसंद के बारे में जरूर बताना शेष परिवार में सब कुशल है तुम्हारा प्रसाद परिक तो आ रीते विद्यार्थी मित्रों सरस मजा न स्वाध्याय सोल्यूशन अपने अं जो तो मित्रों ने खास चेनल नवा हो तो चेनल जाओ सब्सक्राइब करो अहं सुधी राखी अस्तु जय हिंद जय भारत